हाय गाइस, क्या आपको भी शाम की चाय के साथ पकोड़े मिल जाए तो काफ़ी अच्छा लगता है ना। तो आज बनाने जा रही हूँ ब्रेड पकौड़ा। तो बेसन मैंने लिया, थोड़ा सा जीरा पाउडर, फिर उसमें हल्दी डाला, नमक डाला, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, अजवाइन, कसूरी मेथी और चॉप्ड किया हुआ प्याज और मिर्चा को अच्छे से डाल के मिक्स कर लिए। आप इतने अच्छे से मिक्स कीजिए जितना अच्छे से आप ये ब्रेड पकौड़ा को खाना चाहते हैं। फिर ब्रेड लिया, इसको ट्रायंगुलर शेप में कट कर लिया। अब ये ब्रेड को जो बैटर उसमें अच्छे से लपेट के अब इसको फ्राई कर लीजिए और ये आपका ब्रेड पकौड़ा रेडी है। शाम में चाय के साथ इसको एंजॉय कीजिए। गेस्ट आए तो उनको भी खिलाइए और मेरे वीडियो को फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।